अगर आप लोग चाहते हैं एक अपना गेमिंग पीसी बिल्ड करना तो आप इस वीडियो को देखिए और 40,000 के अंदर आप अपना खुद का एक गेमिंग पीसी बिल्ड कर सकते हैं। तो ये जो कंपोनेंट है मैंने इन सब की लिस्ट अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, आप लोग वहां से जाइए और परचेज करिए और खुद का बनाइए एक गेमिंग पीसी बिल्ड। और इसमें मैंने ग्राफिक्स कार्ड इंक्लूड नहीं किया क्योंकि ये जो राइजन का आपको सीपीयू है ये आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड दे देगा जो कि आपको GTA 5 जैसे हैवी गेम खेलने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। तो इसके लिए आपको ज़्यादा जीपीयू की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यानी कि ग्राफिक्स कार्ड आप अलग से अगर बाद में भी लेते हैं तो भी आपका काम चल जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और भी ऐसी वीडियोस के लिए।